बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तो आज इस वीडियो में मैं आपको खांसी के लिए बहुत ही बेस्ट टिप दूँगी। और अगर आपको खांसी है, ये खांसी बलगमी हो या खुश्क खांसी हो, तो इसके लिए ये बहुत ही ज़बरदस्त टिप है। इसमें आपने कलौंजी लेनी है। कलौंजी को अच्छी तरह लेकर पीस लें, बारीक सफ़ूफ बना लें। तो अगर आपने एक चम्मच कलौंजी का पाउडर लिया है, तो आपने 2 चम्मच हनी लेना है। इसको अच्छी तरह मिक्स कर लें और दिन में 2 से 3 बार चाटें। तो इससे आपकी खांसी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। और ये आप कोई 10-12 दिन करते रहें। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।